हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू सचिन मैथ क्लासेज। हमारा जो एलपीपी मैथ चल रहा है उसके ऊपर हम बात कर रहे हैं। कंटिन्यू जो बीएससी मैथमेटिक्स का सिलेबस है उसका हम सेकंड टॉपिक लेके चले। पहले ग्राफिकल टॉपिक था वो हमने कवर कर लिया। अब जो ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम टॉपिक चल रहा है उसके ऊपर बात कर रहे हैं। उसके भी हमने काफ़ी लेक्चर्स, अप्रोक्सीमेट 6 to 7 लेक्चर्स कवर कर लिए हैं। आज उसका जो हमारा बेसिक फिजिबल सॉल्यूशंस निकालने वाला मेथड है, क्या निकालते हैं, बेसिक फिजिबल सॉल्यूशंस जो निकालते हैं, उसमें आज हमारा लास्ट है। उसमें भी दो टाइप की प्रॉब्लम थी, एक बैलेंस और एक अनबैलेंस। बैलेंस में पहले करा चुका हूँ। अनबैलेंस में आज वोगल अप्रोक्सीमेशन मेथड जो थर्ड मेथड था उसकी आज लास्ट प्रॉब्लम है। बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है क्योंकि ये अनबैलेंस है। अनबैलेंस को पहले बैलेंस करना पड़ेगा। ये वाली प्रॉब्लम हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम होती है स्टूडेंट्स। तो ठीक है, चलते हैं आज के क्वेश्चन के ऊपर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हमारा आज का क्वेश्चन ये है कि हमें अनबैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम दी हुई है, उसका हमें बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन निकालना है। तो हम अनबैलेंस का ट्रांसपोर्टेशन बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन नहीं निकाल सकते, इसके लिए हमें इसको बैलेंस बनाना पड़ेगा पहले। ठीक है, तो अब ये कुछ स्टूडेंट्स इसको पहली बार देख रहे होंगे वीडियो को, तो मैं बता देता हूँ कि बैलेंस और अनबैलेंस क्या है। ये हमारी क्या होती है, सप्लाई होती है। क्या होती है, ये क्या होती है, हमारी सप्लाई होती है। और ये क्या होती है, हमारी डिमांड होती है। ठीक है, ये क्या होती है, सप्लाई होती है, और ये सारी क्या होती है, डिमांड होती है स्टूडेंट्स। तो ठीक है, ये हमारा होता है। तो टोटल सप्लाई कितनी है हमारी, यहाँ पे इनका सम करे, सभी का सम करो। 10 + 15 25 + 10 35। टोटल सप्लाई कितनी हो गई, 35। इधर सम करो आप इनका, नीचे वालों का। तो 10 + 7 17 + 3 20। क्या है, ये दोनों क्या है कि टोटल सप्लाई, देखो मैं इधर लिख रहा हूँ, टोटल सप्लाई is not equal to total demand, not equal to total demand नहीं है। so they are unbalanced प्रॉब्लम। ये क्या है, एक अनबैलेंस प्रॉब्लम है हमारी। तो अब इसको बैलेंस करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अभी इधर ध्यान देना। इधर मैंने आपको एक चीज लास्ट लेक्चर में भी बताई थी और इसमें भी बता रहा हूं। हमारी सप्लाई क्या है, ज्यादा है। सप्लाई क्या है, ज्यादा है, ग्रेटर देन क्या है, डिमांड। डिमांड से क्या है, हमारी ज्यादा है स्टूडेंट्स। ये तो आपको देखने पे पता है। तो इस केस में हम क्या करते हैं, एक डमी कॉलम क्रिएट करते हैं। ठीक है, ये मैंने कहाँ पढ़ाया था, आपको बेसिक्स लेक्चर्स में पढ़ाया था कि अगर सप्लाई ज्यादा हो तो डमी कॉलम करेंगे, अगर डिमांड ज्यादा आ रही है तो डमी रो करेंगे। आप बेसिक्स लेक्चर्स में आप अच्छी तरह जाके देख सकते हो। ठीक है, अभी देखो हम नई ट्रांसपोर्टेशन टेबल जो मैंने बनाई हुई है वो उस पर चलते हैं अभी। तो ये नई ट्रांसपोर्टेशन टेबल्स मैंने बनाई हुई है यहाँ पे। तो यहाँ मैंने एक कॉलम बता दिया क्योंकि इधर सप्लाई क्या थी, ज्यादा थी। तो सप्लाई के लिए हमें क्या पड़ती है, डमी कॉलम। कॉलम तो ये होता है, ये आपने क्लास 12 में मैट्रिक्स में पढ़ा है, ये बताने की जरूरत आपको नहीं है। तो अभी सभी जो डमी कॉलम बनाए हैं इनमें हम क्या कर देंगे, 0 0 पुट कर देंगे। 0 0 और 0 हमने पुट कर दिया। अभी देखो इसका ये कितना था, 35 था, और ये कितना था, 20। दोनों का डिफरेंस कितना है, 15। तो 15 है जो नया कॉलम क्रिएट किया, उसके नीचे हम क्या लिख देंगे, 15। अब हम अगेन चेक करेंगे, क्या करेंगे, अगेन चेक करेंगे कि ये बैलेंस हुई कि नहीं हुई। तो इनका हम कितना था, 35, और इसका देखो 10 + 7 17 + 3 20 20 + 15 35। तो इधर अभी क्या हो गया, बैलेंस हो गई। तो अभी इसको हम किससे कर सकते हैं, वोगल्स अप्रोक्सीमेशन मेथड से क्या कर सकते हैं, इसको हम सोल्व कर सकते हैं स्टूडेंट्स। तो इसके लिए अभी हम क्या क्या करेंगे, देखो उसके लिए हमें क्या क्या करना पड़ेगा। देखो इधर देखो, मैं इधर इसको एक बना देता हूँ क्योंकि इसमें हमें जरूरत पड़ेगी जगह की काफ़ी। क्योंकि अभी हम क्या करते हैं, इधर एक हम पेलेंटी रो या डमी रो इधर हम एक बनाते हैं। ठीक है, कॉलम इधर बनाएंगे, एक इधर बनाएंगे। इसमें हम क्या लिखेंगे, देखो ये एग्जाम में ज्यादा कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, इधर आपको ये रफ वर्क रहेगा सारा। ठीक है, इसमें हम क्या करेंगे, जो सबसे दो मिनिमम वैल्यू है, एक तो 0 हो गई, इस रो में देखेंगे, पहली वाली रो में सबसे छोटी क्या है, 0। उसके बाद सेकंड क्या है, 2। 2 में से 0 गया तो कितना बचेगा हमारा, 2। सेकंड रो में देखो आप, मैंने कॉलम क्यों लिखा, क्योंकि कॉलम आ जाएगा इधर हमारा, और इधर रो क्यों लिखा, इधर हम रो में आ जाएगी हमारे नीचे। तो इसमें 2 आ गया। अब इसमें भी देखो सबसे छोटी दो वैल्यू देखो, 0 और 2 है पूरे में से। तो 0 और 2 में से डिफरेंस कितना आ जाएगा हमारा, 2। नेक्स्ट देखो 0 और 2 है हमारा, फिर तो हमारा इधर भी क्या आ जाएगा, 2 आ जाएगा। अब कॉलम में आ जाओ,
0 0 0 0 में से 0 माइनस करोगे तो कितना आएगा, 0 आएगा। इसमें देखो 3 और 2 सबसे छोटा वैल्यू है, इन तीनों में से सबसे छोटी दो वैल्यू कौन सी, ये दोनों का डिफरेंस कितना आएगा हमारा, 1 आएगा। इसमें देखो 2 और 2 हमारा सबसे छोटी वैल्यू है 2, तो 2 और 2 0 हो जाएगा। ये चीज़ ध्यान रखना है, तो दोनों सेम वैल्यू आ रही है, ये मत देखना नहीं दो दोनों दो नहीं होगा। तो अगर सबसे छोटी दो वैल्यू देखनी है हमें कॉलम, तो ये दोनों थी तो मैंने क्या लिख दिया, 0। अब नेक्स्ट देखो सबसे छोटी दो वैल्यू क्या है, 1 है, 3 और 2 है, तो इसका डिफरेंस कितना आ गया, 1। अब इनमें से सबसे हाईएस्ट वैल्यू देखनी है आपको, कौन सी देखनी है, सबसे हाईएस्ट वैल्यू। सबसे हाईएस्ट वैल्यू हमारी कौन सी है, इन सभी में से 3 इधर है 4 इधर है, तो सबसे हाईएस्ट वैल्यू आपको 2 दिखाई दे रही है, बट 2 तो है बट 3 बार 2 है। अब कौन सी को ले, जो आपका मन करे वो ले लेना, जो आपका मन करे, ठीक है, वो हाईएस्ट वैल्यू आप चूज कर लेना। अगर सबसे हाईएस्ट होती तो उसी को चूज करते, लेकिन अब 3 बार 2 आ गए तो हम जो हमारा मन करे वो हम चूज कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। जो चूज करेंगे उसी रो के अकॉर्डिंग जाएंगे, इसी रो के अकॉर्डिंग जाएंगे और उसमें देखेंगे सबसे मिनिमम वैल्यू कौन सी है। क्या देखेंगे, सबसे मिनिमम वैल्यू कौन सी है, तो सबसे मिनिमम वैल्यू हमारी कौन सी, 0 है। इस पूरी रो में सबसे मिनिमम वैल्यू कौन सी है, ये है। इसमें सेम जैसे नॉर्थ वेस्ट और लीस्ट में करते थे, सप्लाई और डिमांड चेक करेंगे, सप्लाई कितनी है 15 और डिमांड कितनी है 15, दोनों सेम आ गई, तो हम उसको 15 ही दे देंगे, और इधर भी इसकी भी पूरी हो जाएगी, इधर इसकी भी पूरी हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। तो जो ये 0 हो गई, ये रो पूरी, इसकी पूरी हो गई, काम कंप्लीट हो गया, 0 हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, कैंसिल। अब इसका भी कंप्लीट हो गया तो इसका भी क्या हो जाएगा, कंप्लीट। इधर समझ में नहीं आया तो अगला स्टेप आपको समझ में आएगा, उसमें फिर समझ जाओगे मैंने ये क्या किया है। अब फिर दोबारा से हम यही प्रोसेस दोबारा करेंगे, ठीक है। अब ये दोबारा करेंगे हम सेम, इसमें क्या करेंगे, ये तो कैंसिल हो गया, अब इसको नहीं लेंगे, इस कॉलम की हेल्प बिल्कुल भी नहीं लेंगे। अब ये 3 बचे, ये 3 ऊपर बचे, इनमें से लेंगे, तो 2 2 छोटे हैं तो इधर कितनी वैल्यू आ जाएगी, 0। अब ये कैंसिल हो गया, उधर हम डैश लगा देंगे, ठीक है। अगला देखो, इधर 2 छोटी वैल्यू क्या, 3 और 2, इनका डिफरेंस कितना हो गया हमारा, 1 हो गया। अब चलते हैं नीचे क्या करेंगे हम, 3, ये तो कैंसिल हो गया, इसका यूज ही नहीं करेंगे, अभी 2 ही बचे, तो इनका ये तो कैंसिल हो गया, ये कैंसिल है पूरा, तो इसकी जगह डैश। 2 वैल्यू बची 3 और 4, इनका डिफरेंस कितना हो गया, 1। 2 और 2 का कितना हो जाएगा, 0, और इधर 3 और 2 का कितना हो जाएगा, 1 स्टूडेंट। अभी हमारी सारी वैल्यू देखो 0 1 1 0 1 1 1 आ गया। अभी हाईएस्ट वैल्यू से क्या है, 1। आप ये 1 कर लो, ये 1 कर लो, ये 1 कर लो, कोई भी 1 कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पे ये 1 सेलेक्ट कर लिया हाईएस्ट के तौर पे। अभी इस रो में फिर जाएंगे, इस रो में सबसे मिनिमम वैल्यू कौन सी है हमारी, ये तो कैंसिल हो गया, इसका यूज ही नहीं करना। अभी 3 2 4 में से 2 हमारी सबसे मिनिमम वैल्यू है, तो इसके अकॉर्डिंग सप्लाई कितनी है, 10 है, और डिमांड कितनी है, 7 है। दोनों में से जो छोटी है वो लिख दो, 7 है, तो इधर तो 7 पूरी हो गई, इसकी बची कितनी, 3 सप्लाई बची है इसकी, क्योंकि 7 तो इसको दे दी, तो 10 में से 7 चला गया, कितनी बच गई, 3, और ये क्या हो गई, 0। जो 0 हो गई उसको क्या कर देंगे हम, कैंसिल कर देंगे, ये मैंने कर दी कैंसिल। अभी हम क्या करेंगे, अगेन सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे। कब तक करेंगे, जब तक पूरी सप्लाई और डिमांड हमारी खत्म ना हो जाए, ठीक है, वो आपको आगे पता लग जाएगा। अभी हमारे कौन कौन से बच के, 2 बचे हैं, तो 3 में से 2, ये तो कैंसिल हो गया, इनकी हेल्प लेनी ही नहीं है, तो 3 में से 2 गए, हमारा कितना बच गया, 1, ये हमारा कैंसिल है, डैश लगा दिया। अब 3 और 4, 1 बच गया हमारा, ठीक है। अब नीचे चलते हैं, नीचे चलेंगे तो ये कैंसिल है, ये हट जाएगा, 4 और 3 बच गया, 4 और 3 में से बच गया 1 बच गया, ये हमारा कैंसिल हो गया। अब 3 और 2 में से चला गया तो कितना बच गया हमारा, अगेन 1 बच गया। जो आपका मन करे वो 1 ले लो, मैं कंटिन्यू यही ले रहा हूँ, जो हमारा मन करे ये मैंने ले लिया, ठीक है। ये मैंने लिया, ये किसके, थर्ड के अकॉर्डिंग, इसमें जाओ, इसमें दो ही बचे हुए, 4 और 3, दोनों में से मिनिमम कौन सा, 3 पे मैंने एलोकेट कर दिया। इसकी सप्लाई कितनी है, 3 है, और डिमांड कितनी है, 10, जो दोनों में से मिनिमम है पहले तो वो एलोकेट कर दो, कर दिया 3। उसके बाद 3 में से 3 तो एलोकेट कर दिया, तो कितना बच गया, 0, बट 10 में से इसने कितना लिया, 3 ही लिया, तो कितना बच गया, 7 बच गया। तो 0 कौन से हुआ, ये हुआ है, कॉलम थोड़ी ना हुआ है, रो हुआ है, इसको क्या कर दो आप, कैंसिल कर दो, मैंने कैंसिल कर दिया है। अगेन हम अपना फिर प्रोसेस फॉलो करते हैं, क्योंकि अभी सारे को बचे 2, ये बचा हुआ है, ये बचा हुआ है, इन दोनों 2 बचे हुए हैं अभी, तो हम इसको अगेन फॉलो करते हैं। अभी इधर 3 में से 2 चला गया, 1 बच गया, ये तो है ही नहीं, कैंसिल है पूरा, ये भी क्या है, पूरा कैंसिलेशन, मैंने डैश मार दिया, ये भी क्या है, पूरा कैंसिल है, ये पूरा कैंसिल है।
ये देखो इधर एक ही बचा हुआ है, उसको एज इट इज लिख लो, लिख लिया क्योंकि एक ही बचा, ये हमारा कैंसिल है पूरा, और इधर भी हमारा क्या बचा, ओनली 2 बचा है, मैंने ले लिया। अब इधर कितना है 1 डैश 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 3 2, सबसे हाईएस्ट वैल्यू क्या है हमारी 3 है। हम कहाँ जाएंगे 3 वाले इस कॉलम में, इसमें क्या है एक ही बचा हुआ है, क्या है एक ही बचा हुआ है, तो उसी पे हम क्या कर देंगे एलोकेट, क्योंकि बाकी तो हमारे कैंसिल है। तो इसकी डिमांड कितनी है 3 है और सप्लाई कितनी है 10 है, तो दोनों में से मिनिमम कौन सा है 3, तो मैंने 3 लिख दिया। इधर इधर कितना हो गया 0 और इधर कितना बच गया 7, क्योंकि हमने 3 दे दिया। तो 0 कौन सा हुआ, ये हुआ, ये काट दिया। अभी ये तो पहले से कटा हुआ, अभी हमारे पास कितना बच गया 1 बचा ओनली ये, इसमें हम एलोकेशन देना पड़ेगा। हमारे पास कितनी बची है, सप्लाई कितनी है 7 और डिमांड भी कितनी बची हुई है हमारे पास 7, तो इसको क्या एलोकेशन दे देंगे हम 7, तो ये भी क्या हो जाएगा 0 और ये भी क्या हो जाएगा हमारे पास 0 स्टूडेंट्स। तो ये हो जाएगा हमारा पूरा प्रोसेस। तो अभी हमारे पास सब कुछ क्या बच गया, सब कुछ 0 0 हो गया, तो इधर हमारा क्वेश्चन हो गया समाप्त। अभी हमसे पूछा था बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन, उसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज बता देता हूँ। एलोकेशन हुआ है उसके ऊपर चलते हैं। हमारा 7 + 3 10, 10 + 3 13 + 7 20, 20 + 15 35। हमारी टोटल डिमांड और सप्लाई कितनी थी 35। तो इधर से हमें पता लगा कि हमने एलोकेशन जो भी किया है वो सब बिल्कुल सही किया है, और सारी सप्लाई और डिमांड कितनी होगी 0 0 0। अगर ऐसा हो रहा है तो हमारा क्वेश्चन बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे हमारे क्वेश्चन में कोई भी गलती नहीं है। अभी हम चलेंगे बेसिक फिजिबल सॉल्यूशंस के ऊपर कि हमारा बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन क्या होगा। देखो मैं इधर ही लिख रहा हूँ बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन। तो हमारा क्या होगा, जो जो एलोकेशन किया है हमने, यहाँ पे देखना आप क्या एलोकेशन किया है। यहाँ पे मैंने एलोकेशन किया है ये एक ये, तो इधर जैसे मैट्रिक्स में लिखते थे फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम C11 C12 C13, लेकिन इधर C की जगह क्या लिख देंगे X लिखेंगे, तो ये क्या हो जाएगा X11 कितना हो गया 7। इधर X एलोकेशन नहीं हुआ नहीं लिखेंगे, जो एलोकेशन हुआ वो लिखेंगे। X13 कितना हो गया 3, हम जो एलोकेशन हुआ वो वैल्यू लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। अगला में कुछ नहीं है, सेकेंड रो फोर्थ कॉलम, इधर कितना हमारा 15। आगे चलो ये लिखो थर्ड रो फर्स्ट कॉलम X31 3 और X32 कितना हो गया हमारा 7। ये हमारे आगे बेसिक फिजिबल सॉल्यूशंस, ठीक है स्टूडेंट्स। अभी हम करेंगे टोटल ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट हमारी कितनी होगी। टोटल ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट में हम क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, जो जो एलोकेशन हुआ है उसी का उसी जो कॉलम में है उसी के साथ मल्टीप्लाई करके सम कर देंगे। इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ और इसका इसके साथ, सभी को क्या कर देंगे मल्टीप्लाई करके सम करना है। तो 7 × 2 3 × 3 प्लस 15 × 0 प्लस 3 × 3 प्लस 7 × 2। तो हमारी कितनी वैल्यू आ जाएगी, इन सभी को हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारी वैल्यू आएगी 46। कितनी आ जाएगी 46 हमारी इधर से इसका आंसर आ जाएगा स्टूडेंट्स। तो कुछ नहीं था स्टूडेंट्स, बस हमें ये खाली इधर से ये करना था कि सबसे मिनिमम वैल्यू देखते हुए एलोकेट करते हुए चलना था, जो कि बहुत ही इजी है। बस आप कैलकुलेशन अच्छी तरह करोगे तो ये क्वेश्चन में कुछ नहीं है स्टूडेंट्स। ये तो हमारा यही क्वेश्चंस मैंने 3 मेथड से कराया है, अभी उनके ऊपर मैं थोड़ा थोड़ा आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो मैंने ये कराया था अपना नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर से, देखो मैं दिखा देता हूँ। नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर से मैंने ये क्वेश्चन कराया है, अनबैलेंस प्रॉब्लम है हमारी, ये क्वेश्चन कराया था मैंने सेम। हमारा इधर क्या था, इधर सेम है, सेम क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है, देखो सेम मैंने लिया हुआ है क्वेश्चंस। इसमें नॉर्थ जब हमने वोगल अप्रोक्सीमेशन से सबसे पहले नॉर्थ वेस्ट से किया था, नॉर्थ वेस्ट से किया तो हमारा आंसर क्या आया था, इसका हमारा आंसर आया था 68, ठीक है। जब हमने ये किया वोगल से तो हमारा आंसर कितना आया 46, और जब हमने ये किया लिस्ट कॉस्ट मेथड से, जब हमारा लिस्ट कॉस्ट मेथड से हमने ये किया तो हमारा आंसर आया 61। तो सबसे मिनिमम कॉस्ट किससे आई हमारी, वोगल से आई 46, और सबसे महंगी कॉस्ट किससे आई, नॉर्थ वेस्ट जो क्या आई 68। तो इस प्रकार स्टूडेंट्स इसलिए इन तीनों मेथडों का यूज हुआ, जो कि बहुत ही अच्छे मेथड है तीनों के तीनों। मिनिमम कॉस्ट करने के लिए हमारा इन तीनों मेथडों का यूज हुआ, बहुत ही अच्छे मेथड था, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। तो इनके ऊपर नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड, लिस्ट कॉस्ट मेथड
और हमारा जो वोगल अप्रोक्सीमेशन मेथड है, इसके ऊपर मैंने टोटल 6 लेक्चर लिए हैं ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम का। जो बेसिक फिजिबल सॉल्यूशंस निकालना, जो हमारा बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन है, ये निकालने के लिए मैंने टोटल 6 मेथड कराए हैं आपको, 3 बैलेंस के एक बार, फिर 3 अनबैलेंस के एक बार। तो मेरे हिसाब से बेसिक फिजिबल सॉल्यूशंस में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब हम आने वाले लेक्चर्स जो रहेंगे उनमें हम इन बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन तो हमने निकाल लिया, ये हमें निकालना पड़ेगा आगे भी, और इनकी हेल्प लेके हमें क्या निकालना पड़ेगा, ऑप्टिमल सॉल्यूशंस। ऑप्टिमल सॉल्यूशंस के हमारे पास एक ही मेथड है, कौन सा मेथड है, मोदी मेथड। उसके ऊपर हम आने वाले लेक्चर में बात करेंगे। हाँ, मैं इधर एक चीज आपको और बता देता हूँ, जो हमारा ऑप्टिमल सॉल्यूशन है, जो बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन निकालने के 3 मेथड है हमारे पास, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर, वोगल और वो लिस्ट कॉस्ट। तो इन तीनों मेथड में से कुछ बुकों में तो क्या दे रखा है कि ओनली वोगल से निकालना है, कुछ में क्या दे रखा है, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर से निकालना है, कुछ में इससे बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन निकालने के बाद हमने मोदी मेथड लगाना है। तो कोई दिक्कत नहीं है, जो आप तीनों से मैं कराऊंगा। मोदी मेथड वैसे सबसे बेस्ट है वोगल्स के लिए, क्योंकि वोगल सबसे कम कॉस्ट पे हमारा पूरा काम कर रहा है, तो वोगल्स हमारा इसीलिए है। मैं सजेस्ट करूंगा क्वेश्चन एग्जाम में आए तो वोगल से करना आप। अगर आपका एग्जाम में पूछ ही लिया कि नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर से करो आप, या लिस्ट कॉस्ट से निकाल के फिर ऑप्टिमल सॉल्यूशन निकालो, तो नॉर्थ वेस्ट और वो निकालना, वरना आप वोगल से ही निकालना, क्योंकि सबसे बेस्ट मेथड वही है हमारा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस प्रकार आज का टॉपिक हमारा यही था। हमने आज के टॉपिक में सिंपल सी है वोगल अप्रोक्सीमेशन मेथड जो हमने सीखा आज, यही सीखा था, जो बहुत ही अच्छा टॉपिक था। वीडियो में कुछ प्रॉब्लम आए तो कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू स्टूडेंट।